योगी परम चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। आज हम बात कर रहे हैं फेफड़ों की कैपेसिटी बढ़ाने वाली एक्सरसाइज के बारे में। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े होकर श्वास अंदर भरते हुए हाथों को फैलाएं और रीढ़ की हड्डी को पीछे की तरफ मोड़ते हुए पीछे बेंड करें। थोड़ा सा गर्दन को भी पीछे लेके जाएं। फिर श्वास छोड़ते हुए वापस सीधे खड़े हों और हाथों को आगे मिलाएं। इस प्रक्रिया को निरंतर आप 15 से 20 बार कर सकते हैं। वीडियो में सुनीता जी व उषा जी आपको करके दिखा रही हैं। इसी प्रकार से आपने इस एक्सरसाइज को करना है। ज़बरदस्ती ना करें, देखा देखी ना करें, अपने क्षमता के अनुसार इस एक्सरसाइज को आपने करना है। अब आइए बात करते हैं इस एक्सरसाइज से होने वाले फायदों के बारे में। जिन पुरुष और महिलाओं की श्वास फूलती हो, बल्कि आजकल तो यह बीमारी युवाओं में भी फैल गई है, उनकी भी श्वास बहुत जल्दी फूलने लगी है। तो ऐसे लोग प्रतिदिन नियमित रूप से इसका अभ्यास करें। 15 से 20 बार से शुरू करके 2 से 3 राउंड, जिसमें आप धीरे धीरे इसके राउंड बढ़ा सकते हैं, संख्या बढ़ा सकते हैं और 20 से इसको 40 आवृत्ति तक आप कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज को करते हुए हमारे फेफड़े फैलते हैं और सिकुड़ते हैं, जिससे ऑक्सीजन का लेवल फेफड़ों में बढ़ जाता है और फेफड़े मजबूत होते हैं। टीबी जैसी खतरनाक बीमारी से भी यह हमें बचाती है। इसलिए इस एक्सरसाइज को नियमित रूप से सबको करना चाहिए। इस एक्सरसाइज को करने से हृदय के जो रोगी हैं, हार्ट की जिनको प्रॉब्लम रहती है, उनको काफ़ी लाभ मिलता है, क्योंकि इससे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाता है और जिससे हार्ट अच्छी प्रकार से ऑक्सीजन को सभी अंगों तक भेज देता है। पुरानी से पुरानी खांसी की जिनको समस्या है, यदि वो लोग इस एक्सरसाइज को नियमित रूप से करते हैं तो उनकी यह समस्या कुछ ही दिनों में स्वतः ठीक होने लग जाएगी। दमा एवं श्वास के रोगियों के लिए यह एक्सरसाइज बहुत लाभकर है। प्रतिदिन इसको करने से दमा व श्वास के रोगी ठीक होने लगते हैं। कंधों के दर्द के रोगियों के लिए यह एक्सरसाइज बहुत लाभकारक है। प्रतिदिन इसका अभ्यास करें। सर्वाइकल के रोगियों को भी इस एक्सरसाइज से लाभ मिलता है। जिनको थायराइड की समस्या है, उनको भी इस एक्सरसाइज का प्रतिदिन अभ्यास करना चाहिए, काफ़ी लाभ मिलेगा। यदि किसी व्यक्ति के हाथों में कंपन रहती है तो उसको इस एक्सरसाइज का प्रतिदिन अभ्यास करने से इस बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। यह एक्सरसाइज हमारी रीढ़ की हड्डी को लचीला बनाती है और हमारी बॉडी का जो स्टेमिना है उसमें भी काफ़ी इजाफा करती है। इसको नियमित करने से मुखमंडल की आभा बढ़ती है, ओज व तेज में भी वृद्धि होती है। इसलिए नियमित रूप से इसको करें, आपका चेहरा चमकने लगेगा। प्रतिदिन इस एक्सरसाइज का अभ्यास करने से मानसिक शक्ति बढ़ती है और आंतरिक शांति व्यक्ति को अनुभव होने लगती है। ध्यान रखें, हाइपर सर्वाइकल के रोगी इस एक्सरसाइज को ना करें। इसके अलावा जिनको पीछे झुकने पर चक्कर आते हों, ऐसे रोगी भी इस एक्सरसाइज को ना करें। शुरू में इस एक्सरसाइज का अभ्यास आपको किसी अच्छे अनुभवी योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में करना चाहिए। उसके बाद इस एक्सरसाइज को आप प्रतिदिन स्वयं से भी कर सकते हैं। वीडियो को अन्य लोगों तक भी शेयर कर दें, जिससे उनको भी फ़ायदा हो। सबके भले में अपना भला, इसी भावना के साथ आओ ईश्वर से प्रार्थना करें, सब स्वस्थ हों, सब निरोग हों। धन्यवाद। जय भारत, वंदे मातरम।